Okay, but we are starting with the next topic, and our next topic is transcription in case of eukaryotes. Okay, what is the basic difference between prokaryotes and eukaryotes? Yes, what is? देखो एक डिफरेंस तो यही है कि प्रोकैरियोट्स दे आर द प्रिमिटिव टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म एंड यूकैरियोट्स दे आर द एडवांस्ड टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म. और अगर वो कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू देयर सेल्स, ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू देयर सेल्स तो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में क्या खास बात है, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस इज नॉट प्रेजेंट एंड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स आर आल्सो नॉट प्रेजेंट. एंड इन केस ऑफ यूकैरियोट्स व्हाट यू हैव स्टडीड, अ वेल डिफाइंड न्यूक्लियस इज देयर एंड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स आर आल्सो देयर. So what we have studied in the process of transcription, that in case of prokaryotic organism, okay, when the synthesis of the messenger RNA, it takes place with the help of DNA. Okay, you are well familiar that during the process of replication, DNA replication, both the strands of the DNA, they behave as the template strand. Okay, but in case of transcription, what is the special thing? Only one strand of the DNA. Even only one strand of the DNA whose polarity is in the direction 3' to 5', it behaves as the template strand, and the messenger RNA is formed with the help of that strand, that guiding strand. Okay, but another strand, it is not participate in the process, and that strand which is not involved in the process of transcription, still it is known as the coding strand, because all the components that are present in the transcription unit, it is explained on the basis of that coding strand. Their reference is given on the basis of that coding strand. Okay, this much you have learned already. And yesterday, what I have taught you, that as you know that in case of a prokaryotic organism, what is the special thing in case of prokaryotes, as well defined nucleus is not there. Okay, so is wajah se wo kehte hain ki the still the nuclear material is not scattered. It is present in a particular place, and you know that what is the reason behind that? That DNA, it is actually negatively charged molecule, and it is surrounded by positively charged proteins which are called as histones. And the reason where this DNA, which is wrapped over the histone, it is located, it is known as nucleoid. So I said that the process of transcription in case of prokaryotes is what type of transcription? और अभी पूरा मैसेंजर आर एन ए रेडी नहीं है, पर जितना जितना मैसेंजर आर एन ए रेडी हो रहा है, दैट इज शिफ्टेड टुवर्ड्स द साइटोप्लाज्म एंड एट द सेम टाइम. ठीक है, ऑन वन हैंड द सिंथेसिस ऑफ द मैसेंजर आर एन ए इज देयर, but on the other hand that much amount of messenger RNA which get ready, it shifted towards the cytoplasm, and the process of translation, it is also going side by side along with transcription. Theek hai bete, transcription to ho hi raha hai messenger RNA ka prokaryotes mein, par jitna chala gaya hai messenger RNA ban gaya hai, wo cytoplasm ki taraf chala gaya, aur uska kya hone lag gaya, translation bhi hone lag gaya. Isliye transcription ka jo process hai वो प्रोकैरियोट्स के अंदर कैसा होता है, एक कपलिंग टाइप ऑफ रिएक्शन होती है. ओके, एंड वन अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स ओनली वन डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज इज देयर. ठीक है, एक ही डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है, पर वो कहते हैं कि यूकैरियोट्स जो है, बिकॉज वी आर नाउ स्टडीइंग द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन इन केस ऑफ यूकैरियोट्स, तो वी आर स्टडीइंग दैट कि हाउ मेनी आरएनए पॉलीमरेजेस आर देयर. ठीक है, हाउ मेनी आरएनए पॉलीमरेज़ेस आर देयर इन योर बुक, वी हैव 3 आरएनए पॉलीमरेज़ेस. ठीक है बेटे, तो अब ये बिकॉज़ द ऑर्गेनिज्म ऑफ द यूकैरियोटिक वन, दिस मींस देयर इज अ डिवीजन ऑफ लेबर प्रेजेंट बिटवीन द सेल, सो वी हैव हाउ मेनी टाइप ऑफ आरएनए पॉलीमरेज़ेस, वी हैव 3 टाइप्स ऑफ आरएनए पॉलीमरेज़ेस. नंबर 1 कहता है कि फर्स्ट आरएनए पॉलीमरेज़ेस को हमने नेम दिया है आरएनए पॉलीमरेज़ 1. ठीक है, साइज़ का अंडरलाइन करते रहेंगे अपने बुक के अंदर. आरएनए पॉलीमरेज़ 1 क्या करता है, तो आरएनए पॉलीमरेज़ 1 इट ट्रांसक्राइब्स राइबोसोमल आरएनए. ठीक है, राइबोसोमल आरएनए, राइबोसोमल आरएनए अकॉर्डिंग टू डिफरेंट डेंसिटीज़,
हम क्या करते हैं, बल्की कंपाउंड और लाइट कंपाउंड्स जो है उसको सेंट्रीफ्यूज में डालते हैं और सेंट्रीफ्यूज में अकॉर्डिंग टू देयर डेंसिटी दे गेट सेपरेटेड। तो हैवी डेंसिटी वाले जो होते हैं और जो लाइट डेंसिटी वाले होते हैं उनके अलग अलग सेडिमेंट्स बन जाते हैं। ठीक है, तो सेडिमेंटेशन के अकॉर्डिंग जो है हम उनको सेपरेट कर लेते हैं। तो सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट की जो यूनिट है उसको यहां पे स्लेट वन कहते हैं, अगर आपको याद हो। ठीक है, लास्ट ईयर मैंने आपको इस यूनिट के बारे में स्लेट वन कहते हैं कि आरएनए पॉलीमरेज़ वन किसका ट्रांसक्रिप्शन करता है, क्या बनाता है, राइबोसोमल आरएनए बनाता है। तीन प्राइम की डेंसिटी वाले राइबोसोमल आरएनए बनाता है 28S, 18S एंड हाइफ़न AS। ओके बेटे, व्हाट इज द सेकंड आरएनए पॉलीमरेज़? सेकंड आरएनए पॉलीमरेज़ इज आरएनए पॉलीमरेज़ 2। आरएनए पॉलीमरेज़ 2 जो है उसका सिर्फ एक ही फंक्शन है कि इट फॉर्म प्रीकर्सर ऑफ अ मैसेंजर आरएनए। ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ उसके बाद देखिए, देखो प्रीकर्सर वर्ड का मतलब पता लग गया कि ये प्रीलिमिनरी टाइप ऑफ मैसेंजर आरएनए है जिसमें एक्सॉन भी है और एंड्रॉन्स भी है और इस मैसेंजर आरएनए के बिना प्रोसेसिंग नहीं होगी। ओके बेटे, थर्ड टाइप ऑफ का आरएनए पॉलीमरेज़ इज आरएनए पॉलीमरेज़ 3। देखो आरएनए पॉलीमरेज़ जो थर्ड वो क्या ट्रांसलेट करता है, तो कहते हैं कि आरएनए पॉलीमरेज़ थर्ड, देखो बुक के अंदर उसने आरएनए पॉलीमरेज़ 1 की बात आरएनए पॉलीमरेज़ 3 के बारे में बता दिया है और फिर आरएनए पॉलीमरेज़ 2 के बारे में बताया, बट मैंने इसको सीक्वेंस में लिखा है सो दैट यू कैन इजीली लर्न देम। तो आरएनए पॉलीमरेज़ 1 इन्वॉल्वड इन ट्रांसक्रिप्शन ऑफ राइबोसोमल आरएनए ऑफ 28S, 18S एंड 5.8S एंड आरएनए पॉलीमरेज़ 2 प्रीकर्सर ऑफ द मैसेंजर आरएनए एंड आरएनए पॉलीमरेज़ 3 दैट इज ट्रांसक्रिप्शन ऑफ द ट्रांसफर आरएनए। ठीक है, क्या मतलब है स्मॉल राइबोसोमल आरएनए एंड एस एन वर्ड का क्या मतलब है स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए। ठीक बेटे, देखो सारा कुछ लिखा हुआ है बुक के अंदर, तो 5SR RNA एंड SN RNA means small nuclear RNA। तो यू मस्ट हैव टू मेमोराइज द फंक्शन ऑफ ऑल द थ्री टाइप ऑफ आरएनए पॉलीमरेज़। ओके बेटे, द स्टेप्स दैट वी हैव डिस्कस इन द केस ऑफ प्रोकैरियोट्स इट इज आल्सो सिमिलर इन केस ऑफ यूकैरियोट्स। ठीक है, वी हैव लर्न हाउ मेनी स्टेप्स इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स। टर्मिनेशन ठीक है, तीनों के तीनों स्टेप्स जो है वो यहाँ पे वो कहते हैं कि एक सिंगल आरएनए पॉलीमरेज नहीं है। फुल नेम क्या है आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम का? डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। कितने हैं? तीन हैं। और वो तीन जो है वो अलग अलग चीजें बनाते हैं। मैं आपको लर्न करता था फंक्शन ऑफ आरएनए पॉलीमरेज 1 2 एंड आरएनए पॉलीमरेज 3। ओके बेटे, नाउ व्हाट हैपेंस व्हेन यू स्टडी द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, व्हाट यू फाइंड एट द लास्ट मैसेंजर आरएनए इज फॉर्म एंड यू ऑलवेज रिमेंबर दैट द मैसेंजर आरएनए इज एक्चुअली फॉर्म इन द न्यूक्लियस। बनेगा ये मैसेंजर आरएनए न्यूक्लियस में बनेगा, बिकॉज़ इन केस ऑफ न्यूक्लियस अ वेल डिफाइंड न्यूक्लियस इज देयर। सो दिस मींस द प्रोसेस ऑफ
messenger RNA, it actually takes place in the nucleus, and when this messenger RNA is formed, it is actually the hmRNA. So, you get it? ये कहते हैं कि एक प्रीकर्सर होता है, ये एक्चुअल मैसेंजर आरएनए नहीं होता, ये एचएनआरएनए होता है, हेटरोजीनियस आरएनए होता है, एंड इट बिकम्स अ फुली मैच्योर मैसेंजर आरएनए ओनली व्हेन इट्स प्रोसेसिंग इज डन. ठीक है, कहते हैं कि इसकी प्रोसेसिंग और प्रोसेसिंग ऑफ मैसेंजर आरएनए इज रिक्वायर्ड इन न्यूक्लियस. ठीक, ऐसी कोई भी प्रोसेसिंग जो है वो हमने प्रोकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन या स्टडी नहीं की थी, पर हमें मैसेंजर आरएनए की प्रोसेसिंग करनी पड़ती है न्यूक्लियस में. ठीक है, बताइए ऐसा क्यों है, व्हाई वी आर डूइंग द प्रोसेसिंग ऑफ मैसेंजर आरएनए इन केस ऑफ न्यूक्लियस? यस बेटे, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस? एक छोटा सा पैराग्राफ वी हैव लर्नड यस्टरडे, मोनोसिस्ट्रोनिक एंड पॉलीसिस्ट्रोनिक. यस बेटे, मोनोसिस्ट्रोनिक एंड पॉलीसिस्ट्रोनिक दैट वी हैव लर्नड. अच्छा ये बताइए कि यूकेरियोट्स जो है उसके अंदर स्ट्रक्चरल जीन्स कैसी होती है, मोनोसिस्ट्रोनिक होती है कि पॉलीसिस्ट्रोनिक होती है? मोनोसिस्ट्रोनिक होती है. ओके बेटे, एंड आई हैव ऑल्सो एक्सप्लेन्ड द टर्म मोनोसिस्ट्रोनिक मींस दैट वन कोडिंग सीक्वेंस इज देयर, देन देयर इज अ गैप दैट इज नॉट कोडिंग फॉर एनीथिंग, देन अनदर जीन इज प्रेजेंट व्हिच इज कोडिंग फॉर अ पॉलीपेप्टाइड. This means certain regions of the DNA they are coding for polypeptides. Then there are certain regions present in the DNA which is not coding for anything. Okay, and we have also get familiar with two terms. One is exon, and another are introns. So, can you tell me what are these introns? Introns are actually those part of the DNA which are coding for polypeptides. Okay, ऐसे part है DNA के जो जिसके लिए code करते हैं proteins या polypeptides के लिए code करते हैं. And besides this, we have introns, which are also present in the messenger RNA, which is recently formed during the process of transcription. And that contains introns also, and these introns are actually the non-coding sequences. Okay, bete? So non-coding sequences. The processing of the messenger RNA is required because this heterogeneous RNA only becomes a fully mature messenger RNA. Then we remove these introns and join the exons. Okay, but the three steps are involved in the process of processing of the messenger RNA. Three steps to have messenger RNA processing in the required OPM. So you must remember, in case of nucleotide transcription, processing of messenger RNA is required. And during the process of processing of messenger RNA, how many steps are there? We have three steps. Okay, three steps are involved. Number one is known as splicing. Okay, splicing is the first step. So, splicing mein kya karna hai? We have to join the coding sequences and we have to remove the non-coding sequences. This means introns. Remove the what? We have to remove the introns and introns. Exons. And you also know that these introns are actually the non-coding sequences and the introns. These are the non-coding sequences and exons are the coding sequences. The first step is splicing of the messenger RNA. That means you have to remove the non-coding sequences, that is introns, and join the exons which are the coding sequences. And second one, after splicing, we have to done one another process. And that is known as capping of the messenger RNA. Capping. Okay, but capping of the messenger RNA means we have to add something. What we are going to add here? ठीक है, क्या ऐड करने वाले हैं कैपिंग के दौरान? ठीक है बेटे, देखो तीनों चीजें बुक के अंदर दी हुई, अंडरलाइन कर लीजिए साथ साथ. तो कहता है कि आरएनए जो है उसके आपको पता है कि उसके भी टू एंड्स हैं. अगर डीएनए टेम्पलेट जो है 3-5 में था, इसका मतलब मैसेंजर आरएनए इज फॉर्मड इन विच डायरेक्शन? 5-3 डायरेक्शन. ओके बेटे, तो ड्यूरिंग द कैपिंग प्रोसेस a special type of unusual nucleotide and that is known as methyl guanosine triphosphate, and its addition takes place at the 5- end of the hnr. Okay, during the process of capping we have to add
यूजर of this heterogeneous RNA. Now what happened? As we done all the three steps, we have done splicing, that is joining of exon and removal of intron. We have done capping, that means addition of it. On user nucleotide methyl guanosine triphosphate on the 5' end of regen RNA, and we have also done pairing, that is addition of adenine nitrate residues, 200 total 200 adenine nitrate residues at the 3' end. So after this, this messenger RNA, this recently formed messenger RNA, which is now called as heterogeneous RNA, now it becomes, after processing, it becomes the fully mature messenger. ठीक है बेटे, अब हम इसको HNRNA नहीं कहेंगे, अब ये क्या बन गया है, fully mature messenger RNA बन गया है, and now this fully mature messenger RNA is ready for the process of translation. क्योंकि देखो डीएनए से आरएनए बनना था, आरएनए से क्या बनने हैं, प्रोटीन्स बनने हैं, तो ट्रांसक्रिप्शन में अगर हमारे पास यूक्रियोट्स में फुली मैच्योर मैसेंजर आरएनए आ गया है, इसका मतलब अब ये न्यूक्लियस से किसकी तरफ चला जाएगा, साइटोप्लाज्म की तरफ चला जाएगा, और साइटोप्लाज्म में अब ये कौन से प्रोसेस के लिए रेडी हो जाएगा, ट्रांसलेशन. ओके बेटे, तो दिस कम्प्लीट द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन इन केस ऑफ यूक्रियोट्स ऑल्सो. तो इसके साथ ही ट्रांसक्रिप्शन का टॉपिक हमारा कम्प्लीट है. अब बीच में एक न्यू टॉपिक हमें दिया हुआ है, दैट इज नोन एज जेनेटिक कोड. ठीक है, यू हैव हर्ड द नाम सो मेनी टाइम्स, जेनेटिक कोड, जेनेटिक कोडॉन्स. तो इफ यू हैव टू डिफाइन द वर्ड जेनेटिक कोड इन वन लाइन, ठीक है, अगर एक लाइन में हम डिफाइन करना चाहते हैं वर्ड जेनेटिक कोड, तो हाउ कैन यू डिफाइन? ट्रिपलेट ऑफ नाइट्रोजीनियस बेसिस. यस, वेरी गुड बेटे. अ ट्रिपलेट ऑफ नाइट्रोजीनियस बेसिस इज एक्चुअली नोन एज कोडॉन. ठीक है, तो सिंपली को कहते हैं कि यू कैन राइट द डेफिनेशन ऑफ जेनेटिक कोड एज इट इज द ट्रिपलेट ऑफ नाइट्रोजीनियस बेसिस. ठीक है, तो वी आर टू फॉर्म दिस नाइट्रोजीनियस बेसिस एज वी हैव लर्न दैट मैसेंजर आरएनए इज फॉर्मड विद द हेल्प ऑफ फर्स्ट स्ट्रैंड ऑफ द डीएनए, एंड दिस फुली मैच्योर मैसेंजर आरएनए हैज सो मेनी बेसिस प्रेजेंट ओवर हियर. सपोज दिस इज वन स्ट्रैंड ऑफ द मैसेंजर आरएनए, एंड यू नो दैट if the polarity of the DNA, which is involved in the synthesis of this messenger RNA, it is in 3' to 5' direction. So this means that this messenger RNA, it is actually formed in which direction? 5' to 3' direction. Okay, बेटे? आपको कहते हैं कि इस ऊपर क्या कर रहे हैं? खूब सारे bases कर रहे हैं. तो इस तरह से I have drawn here my small lines, and these small lines actually show here the types of bases that are present on the messenger RNA, and these are actually the heterogeneous bases. Now what I said, that there is no gap between all of these heterogeneous bases. ठीक है, ऐसा नहीं है कि तीन heterogeneous bases हैं, तो ये एक codon है और उसके बाद फिर gap आ गया, फिर अगले दिन जो है वो codon है, ऐसा नहीं. कहते हैं कि सारे के सारे heterogeneous bases जो है वो एक के पीछे एक जो है वो attached है, पर how they involved in the process of translation. So, the triplet of nitrogenous bases, they actually behave as one codon. Okay, and how we know that these triplet of bases, they actually
act as codon. So there was a scientist and he was a physicist, and the name of the scientist is George Gamow. ठीक है, बिफोर जॉर्ज गमा देयर आर सो मेनी साइंटिस्ट फ्रॉम डिफरेंट डिसिप्लिन, दे ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम कि अगर हमारे पास इतने सारे नाइट्रोजीनियस बेसिस हैं और हमें पता है कि हमारे पास अमाइनो एसिड सिर्फ कितनी है, 20 अमाइनो एसिड है. ठीक है बेटे, अब वो कहते हैं कि हमें अगर हम ये जानते हैं कि वन कोडॉन जो है इट इज अ ट्रिपलेट ऑफ बेस, तो किस तरीके से हम इन कोडॉन्स को अटैच करें जिससे कि ये 20 अमाइनो एसिड्स के लिए कोड करें. ठीक है, उन्होंने अलग अलग मेथड्स जो है यहाँ पे अप्लाई किए. तो किसी ने कहा कि हम स्क्वायर कर लेते हैं, बेसिस का स्क्वायर कर लेते हैं. ठीक है, तो हमारे पास तीन बेस है, हमारे पास कितने टोटल नाइट्रोजीनियस बेसिस कितने हैं, फोर है, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन एंड थाइमिन. ठीक है बेटे, और अगर हम आरएनए की बात करें तो उसमें यूरैसिल है, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन एंड यूरैसिल है. तो कहते हैं कि ये चारों नाइट्रोजीनियस बेसिस को कैसे हम अरेंज करें कि हमारे पास जो कोडॉन का नंबर है ना वो अमाइनो एसिड के नंबर से क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए. तो देखो अगर हम इसका स्क्वायर करते हैं, फोर का स्क्वायर करते हैं, ठीक है, वी टेक द स्क्वायर ऑफ फोर, देन फोर फोर से कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा, एंड दैट नंबर इज लेस देन द नंबर ऑफ द अमाइनो एसिड. तो दिस मींस फोर का स्क्वायर So that's why the concept of genetic codon was given by this person Gamow. And what he said, well, he said that we have four bases and we have to arrange these bases in the form of a triplet, or you can say we have to take the cube of these bases. And when you take the cube, you get 4 into 4 into 4. Okay, 4 into 4 is equal to 16. और 20. ये कहा कि हमेशा कोडॉन का नंबर अमाइनो एसिड के नंबर से ज्यादा होना चाहिए. तो इस तरह से उनका ये जो मेथड था दैट इज लेटर एक्सेप्टेड बाय अदर साइंटिस्ट आल्सो, एंड ऑन दिस बेसिस इट वाज popularly known as genetic codon concept, and certain salient features are also given, and one square box is also framed on the basis of this. ठीक है, तो उसने कहा कि हमारे पास अगर 64 codons हैं, तो उसमें से out of these 64 codons, 61 codons they code for amino acids. इनमें से 64 codons में से हमारे पास 61 codons जो हैं वो किसके लिए code करते हैं, amino acid के लिए code करते हैं. तो फिर सोचिए कितने बच गए, 3 कोडॉन्स बच गए बेटे, 61 है, 62, 63, 64. ठीक, आउट ऑफ दिस 62, 63, 64, 3 कोडॉन्स, उसमें से कुछ जो है वो कौन से हैं, इनिशिएटर कोडॉन है, और कुछ कोडॉन कौन से हैं, स्टॉप कोडॉन है. ठीक बेटे, देखो इनिशिएटर कोडॉन की तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनिशिएटर कोडॉन कैन कोड फॉर द अमाइनो एसिड आल्सो. बताइए एक इनिशिएटर कोडॉन का नेम जो अमाइनो एसिड के लिए भी कोड करता है. देयर इज वन इनिशिएटर कोडॉन एंड इट इज आल्सो कोड फॉर एन अमाइनो एसिड. ठीक है, देखो व्हाट इज द कोडॉन दैट इज AUG, इट इज एन इनिशिएटर कोडॉन इन द प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन. And it is also coding for an amino acid. Can you tell the name of that amino acid? Kevin, very bad. That amino acid is? Yes, I can. Methionine. When we earlier taught this chapter to you, I have explained that AUG is known as the initiator codon and it is coded for an amino acid also, and that is methionine. ओके बेटे, तो कहते हैं कि इसके अलावा जो तीन बचे हुए कोडॉन हैं, वो कोडॉन्स जो हैं, देयर फंक्शन कैन नॉट बी नोन टू द साइंटिस्ट फॉर अ लॉन्गर टाइम. ठीक है, देन द साइंटिस्ट दे गेट एंग्री, एंड इन देयर एंगर व्हाट दे कॉल्ड दीस कोडॉन, दे कॉल्ड दीस कोडॉन्स एज नॉनसेंस कोडॉन्स. ठीक है, जब उन्हें बहुत टाइम तक उन्होंने इनके फंक्शन सर्च करने की कोशिश की एंड दे डू नॉट बिकम सक्सेसफुल इन फाइंडिंग आउट देयर फंक्शन, देन In their angry mode, they called them nonsense codon or the stop codon. What they said, these nonsense codons, they are actually the stop codons. They stop the process of translation and do not code for any of the amino
ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ ए पॉलीपेप्टाइड। ठीक बेटे, अब इन तीनों कोडॉन्स जो है उसका आपको पता होना चाहिए। तो देयर इज वन बॉक्स गिवन इन योर बुक, सी दिस इज द बॉक्स दैट इज गिवन इन योर बुक, इवन दिस इज द बॉक्स, ओके बेटे, एंड अकॉर्डिंग टू दिस चेकर बॉक्स, ठीक है, वी हैव सो मेनी कोडॉन्स दैट आर गिवन हियर एंड अमीनो एसिड फॉर विच दे कोड दैट इज ऑल्सो इंक्लूडेड, बट देयर आर सम ऑफ द कोडॉन्स, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, थ्री कोडॉन्स दे आर नॉट कोडेड फॉर एनी ऑफ द अमीनो एसिड एंड दे आर प्रोसेस्ड फॉर नॉन सेंस कोडॉन्स और द स्टॉप कोडॉन्स, एंड व्हाट आर थ्री कोडॉन्स एक्चुअली, मींस स्टॉप कोडॉन्स दे आर, आपने इनके नहीं याद रखने हैं क्योंकि बाकी तो कोड करते ही है, ठीक, तो मार्क कर लेंगे इसको, यू ए ए, यू ए जी एंड वन इज यू जी बी, ठीक है, यू ए ए, U A G and U G A. So all of these codons, they are not coding for any amino acid. Not coding for any amino acid. So these codons, they are known as the nonsense codons or the stop codons by the scientist. ठीक बेटे? And after introducing the concept of this genetic codon, the scientist Gamow has also discussed the salient feature on the basis of these genetic codons. Okay, he has given certain postulates. So I'm going to read those postulates for you. What he said, how many codons are there? 64 codons are there. And out of these, three are the stop codons. And rest of the 61 codons, they are coding for the amino acids. ठीक बेटे, फर्स्ट पॉस्टुलेट यही था, उसने कहा कि 64 कोडॉन है और उसमें से 61 अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं और तीन जो हैं दे आर नॉट कोडिंग फॉर एनी ऑफ द अमीनो एसिड, दिस मींस दे आर द स्टॉप कोडॉन्स। व्हाट इज द सेकंड पॉस्टुलेट? द सेकंड पॉस्टुलेट इज वन कोडॉन ऑलवेज कोड फॉर वन अमीनो एसिड, ठीक है, तो वन कोडॉन हमेशा कितने अमीनो एसिड के लिए कोड करता है? कोड फॉर वन अमीनो एसिड। तो सिंस वन कोडॉन कोड ऑलवेज कोड नंबर तो इतना ज्यादा है तो फिर किसी तरह के कोई डाउट की यहाँ पे गुंजाइश ही नहीं है, ओके बेटे, एंड थर्ड वन, yes, but the third one, some amino acids, they are coded by more than one codon. Okay, because the number of codons is more as compared to the amino acids. So, we say that there are some amino acids which are actually coded by more than one codons. एक से ज़्यादा codons एक ही तरह के amino acid के लिए code कर सकते हैं, क्योंकि codon का number बहुत ज़्यादा है. ठीक है? So that's why we can call these genetic codes as degenerate. Okay? And fourth postulate is that the codons, they are read in messenger RNA in a contagious fashion. This means कि ऐसा नहीं है कि nitrogenous bases, ये जो triplet हैं जिनको हम codon कहते हैं, उनके बीच में किसी तरह का कोई gap, ठीक है, किसी तरह का कोई gap नहीं। वो कहते हैं कि codons जो हैं उनको आप without punctuation messenger RNA के ऊपर read करें, ठीक? Okay बेटे? इसलिए नो पंक्चुएशन मार्क्स आर देयर बिटवीन द कोडॉन्स, यू हैव टू रीड द कोडॉन्स इन अ कॉन्टेजियस फैशन, एंड फिफ्थ वन इज द कोडॉन इज यूनिवर्सल इन नेचर, ठीक है, इफ वन कोडॉन इज कोडिंग फॉर एनी अमीनो एसिड इन बैक्टीरिया, दिस मींस दैट कोडॉन इज आल्सो कोडिंग फॉर सेम अमीनो एसिड इन सम अदर एडवांस्ड ऑर्गेनिज्म आल्सो, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए उसने एग्जाम्पल दिया है कि अगर यू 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 कोडॉन की आप बात कर रहे हैं तो दैट कोडॉन इफ इट इज कोडिंग फॉर phenyl alanine amino acid in bacteria, then this doesn't mean that this UUU codon it code for some other amino acid in human beings. ऐसा नहीं है. अगर bacteria के अंदर जो है वो phenyl alanine के लिए code करता है, तो this means in humans it also code for phenyl alanine only. Okay बेटे? So this means codons they are universal in nature. And what is the last one? There is one codon and it is known as AUG, initiator codon. It initiate the process of translation also.
And beside this, it is also coding for one amino acid. And what is that? That amino acid is methionine. ठीक बेटे, अब बारी बारी एडिट करके देखते हैं सेलेंट फीचर्स। तो पहला सेलेंट फीचर मैंने आपको क्या बताया था, व्हाट इज द फर्स्ट सेलेंट फीचर, हाउ मेनी कोडॉन्स आर देयर, एंड थ्री कोडॉन्स आर स्टॉप कोडॉन्स। ओके बेटे, द 64 कोडॉन्स आर देयर एंड आउट ऑफ दिस 61 दे कोड फॉर अमीनो एसिड्स। एंड उसके बाद वो कहते हैं कि 61 जो है वो तो अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं और उसमें से तीन कोडॉन जो है वो स्टॉप कोडॉन है। सेकंड वन, व्हाट इज द सेकंड पोस्टुलेट, व्हाट इज द सेकंड पोस्टुलेट, दैट कोडॉन्स आर अनएंबिगुअस एंड स्पेसिफिक इन नेचर। ठीक है, कोडॉन्स आर अनएंबिगुअस, codons are unambiguously stopping and specific in nature. This means one codon always codes for one amino acid. ठीक है बेटे, कहते हैं कि एक codon एक हैंडी एक ही amino acid के लिए code करे। And these are जो postulate है that is known as codons are degenerate. Codons are degenerate. ठीक बेटे, थर्ड वन इज कोडॉन्स आर डीजेनरेट। तो सम अमीनो एसिड्स बिकॉज द नंबर ऑफ कोडॉन दे आर मोर देन द नंबर ऑफ अमीनो एसिड, दिस मींस सम अमीनो एसिड्स दे आर कोडेड बाय मोर देन वन कोडॉन, क्योंकि कोडॉन बहुत सारे हैं तो कई कोडॉन ऐसे हैं जो एक ही अमीनो एसिड जो है ना उसको कई सारे कोडॉन भी कोड कर सकते हैं, दिस मींस द कोडॉन्स आर डीजेनरेट। एंड व्हाट इज द फोर्थ वन, that codons are read in messenger RNA. Codons are read in messenger RNA in contiguous fashion. In contiguous fashion means in continuity. There is no punctuation marks present while reading these codons. ठीक है, ऐसे नहीं है कि एक कोडॉन को रीड किया ट्रांसफर आ रहे ने फिर वो गैप आ जाएगा बीच में फिर दूसरे कोडॉन को रीड कर रहा है, ऐसा नहीं है। ट्रिपलेट ऑफ बेसिस बेशक कोडॉन है एंड वन ट्रांसफर आरएनए रीड द फर्स्ट कोडॉन देन अनदर थ्री बेसिस दैट इज रीड बाय द अनदर ट्रांसफर आरएनए। ठीक है, नो गैप इज देयर बिटवीन द एडजेसेंट कोडॉन्स, सो दिस मींस कोडॉन्स दे आर ऑलवेज रीड इन अ कंटीजियस फैशन इन मैसेंजर आरएनए, देयर इज नो गैप्स नो पंक्चुएशन मार्क्स प्रेजेंट बिटवीन देम। नेक्स्ट वन इज कोडॉन्स आर यूनिवर्सल इन नेचर, ठीक है, कोडॉन्स आर यूनिवर्सल। So if one codon is coding for some amino acid in the area, so that same codon is also coded for the same amino acid in some advanced organism such as human also. ठीक है, तो अगर bacteria के अंदर वो phenyl arginine के लिए U कोड कर रहा है, तो इसका मतलब human में भी इसके लिए कोड करेगा, phenyl arginine के लिए भी कोड करेगा। फिर आपको पता है last को postulate हमारा कि A U G कैसा codon है, initiator codon है, is known as initiator codon, and you know that initiator codon always perform dual function. What is initiate the process of translation? Even one is initiate the process of translation bete, and second is it also code for the amino acid, and you know that that AUG will code for some amino acid, methionine, and that is known as methionine. तो ये हमारा खत्म हो गया है जेनेटिक कोडॉन्स भी। ठीक है बेटे, व्हाई वी हैव इंट्रोड्यूस द टॉपिक जेनेटिक कोडॉन हियर, बिकॉज इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड दैट वन न्यूक्लिक एसिड फ्रॉम दैट न्यूक्लिक एसिड अनदर न्यूक्लिक एसिड इज नॉट। ठीक है, ये बहुत आसान है समझना कि भाई डीएनए से आरएनए बन रहा है, नो प्रॉब्लम इज देयर बिकॉज बोथ आर न्यूक्लिक एसिड, बट व्हेन वी सेड दैट फ्रॉम आरएनए प्रोटीन्स आर फॉर्म्ड, so that is a doubted thing. ठीक है, and how it is, तो कहते हैं कि अगर हम ये कहते हैं कि आर एन ए से प्रोटीन बन रहा है तो आर एन ए इज अ न्यूक्लिक एसिड, बट प्रोटीन इज अ अनदर टाइप ऑफ मैक्रो मॉलिक्यूल। ठीक है, तो कहते हैं कि न्यूक्लिक एसिड जो है उससे प्रोटीन्स जो है वो कैसे बन सकते हैं, तो दोनों के बीच में कोई ऐसी कड़ी है जो किसको कनेक्ट कर रही है,
दोनों को आपस में कनेक्ट कर रही है. ठीक है बेटे, फॉर लॉन्ग टाइम द साइंटिस्ट दे आर नॉट एबल टू फाइंड आउट दैट व्हाट इज द थिंग व्हिच अरेंज बोथ दिस न्यूक्लिक एसिड विद द फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन्स. ठीक है, एंड लेटर देयर वाज अ साइंटिस्ट एंड हिज नेम वाज फ्रांसिस क्रिक एंड ही टेल्स द स्ट्रक्चर ऑफ ट्रांसफर आरएनए. He tells the structure of transfer RNA, that transfer RNA is actually the type of RNA which is involved in the process of translation, and it is the thing which makes the process of translation easy, and in this way a protein is formed with the help of a nucleic acid. So tomorrow we will going to study about the structure of transfer RNA, and the structure of transfer RNA is known as the clover leaf model. You get it? क्लावर लीफ मॉडल जो है वो स्ट्रक्चर है ट्रांसफर आरएनए. एक्सक्यूज मी मैम. हाँ जी सोनिया मैम. मैम प्री बोर्ड कब होंगे?